एच टी एम एल से लेकर जावा सक्रेप्ट तक उर्दू में आसान कोडिंग सीखें। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच जाए और आप बेहतर तरीके से सीख सके दोस्तों मुझे अक्सर कंफ्यूजन हो जाती है कि इसको टैग कहना है एलिमेंट कहना है या एट्रीब्यूट कहना है इसमें क्या होता है कंटेंट क्या होता है तो आज मैंने इसकी तफसीली एक वीडियो बना दी है इसमें हम पहले सीख रहे हैं एच टी एम एल टैग क्या होता है पहले भी ने जो है ना बताया था की टैग क्या होता है लेकिन आज मैंने तफसील से इसकी वीडियो बनाई है की एच टी एम एल में टैग क्या होता है एच टी एम एल में एल्बो ब्रैकेट से शुरू होकर एल्बो ब्रैकेट पर बंद होने वाले हिस्से को हम टैग कहते है ये मैंने उर्दू में लिखा है ये मैंने ब्रैकेट डाल के ए का एक, एक टैग लगाया है ए ब्रैकेट क्लोज किया है और आगे फिर ब्रैकेट स्टार्ट करके एक स्लैश तिरछी लैंड डाली है और ए लगाकर ऊपर जो है ये एल्बो ब्रैकेट जो है इसको क्लोज कर दिया तो ये ए का टैग लगाया इसको एंकर टैग भी कहते हैं लिंक टैग भी कहते हैं तो ये एल्बो ब्रैकेट जो स्टार्ट हो रही है इसमें स्टार्ट करके ए लगाया है और एल्बो ब्रैकेट को क्लोज कर दिया है तो ये एक मुकम्मल टैग है इसे हम स्टार्टिंग टैग कहते हैं इसी तरीके से इसका क्लोजिंग जो स्टार्टिंग टैग है इसका क्लोजिंग टैग भी होगा तो क्लोजिंग टैग में डिफरेंस ये है कि इसके अंदर एक स्लैश डली होगी इसके अंदर एक तिरछी लाइन होगी इसे हम क्लोजिंग टैग कहते हैं इसके अंदर जो भी होगा इस ब्रैकेट के अंदर उसे हम उस टैग के नाम से पुकारेंगे मिसाल के तौर पर मैंने ये ए लिखा है दो ब्रैकेट के दरमियान में तो ये ए का टैग है इसी तरीके से नीचे मैंने ये दो ब्रैकेट के दरमियान में एल्बो ब्रैकेट के दरमिया में बी लिखा है तो ये बी का टैग है नीचे पी लिखा है है तो ये पी का टैग इन दो ब्रैकेट के दरमियान एल्बो ब्रैकेट के दरमियान में जो भी चीज होगी उसे हम उसी उसी नाम नाम से से के टैग टैग पुकारेंगे ए बी टैग बी का टैग इस तरीके से हम पुकारे और आगे हम इसका जो है क्लोजिंग टैग ए का क्लोजिंग टैग या एंकर टैग क्लोज तो पी का जो है ना ये टैग मैंने लगा दिया है तो इसी तरीके से जो भी एल्बो ब्रैकेट के दरमियान में चीज आएगी वो उस का नाम होगा और जो अल्ब ब्रैकेट से स्टार्ट हो गया एल्बो ब्रैकेट खत्म हो जाएगा उसे हम टैग कहें। आगे ये मैंने अगली स्लाइड में लिखा है एलिमेंट एच टी एम एल में स्टार्टिंग टैग के एल्बो ब्रैकेट से लेकर क्लोजिंग टैग के बंद होने वाले एल्बो ब्रैकेट तक इसके अंदर जो भी कंटेंट है उस समय इस पूरे हिस्से को एलिमेंट कहते यानी इस ब्रैकेट से स्टार्ट हो गया उसके बाद टैग का नाम उसमें लिख दिया फिर ब्रैकेट क्लोज हो गई या इसी के अंदर एट्रीब्यूट इसका आगे इजाफी मालूमत हो गई उस टैग की उसके बाद कंटेंट गया कंटैक्ट के बाद क्लोजिंग टैग आ गया इस पूरे हिस्से को हम क्या कहते हैं ए टैग बी टैग पी टैग जो भी हम टैग लगाते हैं है, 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 उसको आगे क्लोज कर देते हैं तो वो एक पूरा टैग हो जाता है लेकिन उसी टैग के अंदर ही का दम उसकी आगे वैल्यू देते हैं उसकी इजाफी मालूम देते हैं तो उसी टैग की इजाफी मालूम को हम अट्रीब्यूट कहते हैं जो कि एल्बो ब्रैकेट स्टार्ट और एल्बो ब्रेकेट क्लोज होने के अंदर ही होता है वो खाली ए नहीं होता या बी नहीं होता या पी नहीं होता खाली वो टैग का नाम नहीं होता बल्कि उसके अंदर उस टैग की इजाफी मालूम भी होती है जैसे मैंने ये एंकर टैग लगाया ए का टैग लगाया तो उसके अंदर इजाफी मालूम है उसकी एच रेफरेंस एच टीटी पी डब्लू डब्ल्यू डॉट यूट्यूब डॉट कॉम ये इजाफी मालूम है इस इजाफी मालूम को हम कंट्रीब्यूट कर ये मैंने एक स्लाइड बना दिया है एंड में ये एल्बो ब्रैकेट स्टार्ट किया है उसके अंदर ए एच रेफरेंस इक्वल का निशा डाल के एच टी टीपी और डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट यूट्यूब डॉट कॉम ये पूरा एड्रेस मैंने लिख दिया है लिंक टैग जो है ना नीचे मैंने लिख दिया लिंक टैग ये एंकर टैग है ए का टैग है इसे एंकर टैग को लिंक टैग भी कहते हैं उसके बाद ये ब्रैकेट क्लोज हो भीट उसके आगे मैंने लिख दिया गो यूट्यूब तो ये कंटेंट है हमारे जो कि स्टार्ट टैग से लेकर क्लोजिंग टैग के अंदर जो भी हमारी मालूमत है इसे हम कंटेंट कहते एक टैग स्टार्टिंग टैग क्लोज हो गया उसके बाद मैंने कंटेंट लिख दिया और उसके बाद एंड टैग जो है क्लोजिंग टैग जो है वो मैंने लगा तो इस सारे को जो है ना एलिमेंट कहते हैं और इस जो एच रेफरेंस एच टीटी के अलावा जो इसकी बाकी मालूम है इस ब्रैकेट के अंदर, ये हमारा क्या है और उसके आगे जो एंड टैग से पहले टैग को क्लोज करने से पहले जो मालूम दी गई है जो हमें ब्राउजर में नजर आएगी इसे हम कंटेंट कहते हैं ये मैंने नीचे लिख दिया है एटीएमएलटॉक्स सेंटाक्स हम इसे कहते हैं ग्रामर को के इसकी तरतीब क्या है जिस तरतीब से हम लिखते हैं इसे हम एच टी एम एल सेंटाक्स पहले हमने लिंक का टैग लगाया है टैग लगाया उसके बाद उसकी अट्रीब्यूट लिख दिया उसके इजाफी मालूम दी है उसके बाद उसका कंटेंट लिखा है और एंड में जाकर तो क्लोजिंग टैग जो है उसको बंद कर दिया ये पूरा शुक्रिया आप वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहे अगर आपको समझ आ रही है तो अगली वीडियो जरूर देखें। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें उर्दू में कोडिंग सीखते रहे अल्लाह हाफिज